हेलो दोस्तों, रेलवे ने हाल ही में रेलवे ग्रुप डी और एनटीपीसी की एग्ज़ाम डेट जारी कर दी है। चलिए हम आपको यहाँ पे दिखा देते हैं। नीचे सबसे नीचे वाले पॉइंट आप देखें, यहाँ पर रेलवे ग्रुप डी की जो एग्ज़ाम डेट है वो यहाँ पर आपको सब दिखाई दे रही है, जुलाई मंथ में होगी। और आपकी जो एनटीपीसी की जो एग्ज़ाम डेट है वो भी आपको यहाँ पर मई में देखने को मिल जाएगी। लिखा हुआ है यहाँ पर। आपके पास बहुत ही कम समय बचा हुआ है गाइस। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करिए। जय हिंद, जय भारत।